दोस्तों ये देखिए वॉशिंग मशीन बनाने आए थे और इसका ये एक पेज नहीं खुल रहा है। ये पेज कैसे खुलेगा भाई लोग? इसका हम लोग औजार भी लाए थे और इसका मत्था घिस चुका है। तो इस मत्थे को क्लीन करना है। जब ये इसका नखीलादार हो जाएगा तो भाई लोग तब ये खुलेगा इसका मत्था। तो वॉशिंग मशीन की वीडियो भाई लोग बहुत ज़्यादा आसान होती है बनाना। इसके 2 बटन होते हैं, ये स्पिन है और ये वॉश है। बहुत आसान था। अगर आप देखें तो तार काटा है तो सेम तार मिला कर चेक कर ले, और अगर तार नहीं कटे रहेगा तो इसके अंदर 2 मोटर होते हैं भाई लोग। एक मोटर ये इधर रहता है, एक मोटर इधर रहता है। तो ये पानी निकलने के लिए होता है और वो अपना सामान अभी इसको लाइट से लगा कर चेक करेंगे सही बना है कि नहीं। तो ये कपड़ा धोने वाला रहता है और ये कपड़े को सुखाने वाला रहता है भाई लोग। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।